नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आप सभी ने सुना होगा या देखा होगा, गाड़ियों के अंदर इंजन लगे होते हैं या आप बोलते हैं कि गाड़ी पेट्रोल इंजन है या डीजल इंजन है। आइए इस वीडियो में जानते हैं कि गाड़ी के अंदर इंजन क्यों लगाया जाता है और कौन सा इंजन किस गाड़ी में यूज़ होता है। इंजन फ्यूल की केमिकल एनर्जी हीट को मैकेनिकल एनर्जी में बदलता है। ये एनर्जी गाड़ी को चलाने में यूज़ करते हैं। इंजन को गाड़ी का पावर यूनिट भी कहते हैं। इंजन के सिलेंडर में फ्यूल के कंबस्शन के अकॉर्डिंग हीट इंजन दो प्रकार के हैं, ईसी इंजन एंड आईसी इंजन। पहले बात करते हैं एक्सटर्नल कंबस्शन इंजन की। ईसी इंजन में फ्यूल इंजन के बाहर जलता है। ईसी इंजन का प्रयोग पहले ऑटोमोबाइल ट्रांसपोर्टेशन वर्क, रेल्स, ताप विद्युत घर, रोड रोलर में किया जाता था। वर्तमान समय में इसका यूज ऑटोमोबाइल में नहीं किया जाता है। एक्सटर्नल कंबस्शन इंजन दो प्रकार के हैं, स्टीम इंजन एंड टरबाइन इंजन। पहले बात करते हैं स्टीम इंजन की। स्टीम इंजन को चलाने के लिए स्टीम का यूज किया जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, कंबस्शन चैम्बर में फ्यूल को जलाकर पानी को गर्म करके जो स्टीम बनती है उसको पिस्टन को चलाने के लिए यूज़ करते हैं, और पिस्टन क्रैंक शाफ्ट को चलाता है और क्रैंक शाफ्ट पहियों को चलाती है। इस तरह से ये इंजन अपना काम करते थे। टरबाइन इंजन में भी फ्यूल को कंबस्शन चैम्बर में जलाकर बॉयलर में पानी को गर्म करके जो स्टीम बनती थी उसको टरबाइन घुमाने के लिए यूज़ करते थे, और टरबाइन जनरेटर को घुमाती थी और जनरेटर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता था। इस तरह से ये इंजन अपना काम करता था। ईसी इंजनों का ऑटोमोबाइल में यूज़ ना होने का कारण फ्यूल सिलेंडर के बाहर जलता था, स्टीम का वर्किंग प्रेशर एंड टेम्परेचर कम होता था, फ्यूल जलाने का स्थान बड़ा होता था तथा फ्यूल रखने के लिए बड़ी जगह की ज़रूरत होती थी, जिस वजह से गाड़ी बड़े डिज़ाइन में बनानी पड़ती थी। इंजन को स्टार्ट करने के लिए अधिक समय स्टीम बनाने में लग जाता था, और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ज़्यादा होने के कारण ये इंजन महंगे पड़ते थे। इस वजह से इनका यूज़ ऑटोमोबाइल में नहीं होता है। अब बात करते हैं आईसी इंजन की। इंटरनल कंबस्शन इंजन में फ्यूल इंजन में सिलेंडर के अंदर कंबस्शन चैम्बर में जलता है। वर्तमान समय में आईसी इंजन का यूज़ ऑटोमोबाइल के अंदर ज़्यादातर होता है। ये इंजन दो प्रकार के हैं, स्पार्क इग्निशन इंजन एंड कंप्रेशन इग्निशन इंजन। स्पार्क इग्निशन इंजन में फ्यूल के रूप में पेट्रोल गैस का यूज़ किया जाता है। एसआई इंजन में पेट्रोल और हवा के मिक्सचर को सिलेंडर में एंटर कराकर मिक्सचर को दबाया जाता है और दबे मिक्सचर को स्पार्क प्लग द्वारा चिंगारी देकर जलाया जाता है। इस तरह से ये इंजन पावर प्रोड्यूस करता है। इनका यूज़ कार्स, बाइक्स और स्कूटर के अंदर ज़्यादातर एसआई इंजन का यूज़ होता है। एसआई इंजन के पार्ट्स देखते हैं, स्पार्क प्लग, डिस्ट्रीब्यूटर, इग्निशन कॉइल। कंप्रेशन इग्निशन इंजन। सीआई इंजन में फ्यूल के रूप में डीजल और क्रूड ऑयल का यूज़ किया जाता है। सीआई इंजन में साफ हवा को इंजन में एंटर करवाकर हवा को अधिक अनुपात में दबाया जाता है, और फ्रेश एयर को जब दबाया जाता है तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, और इंजेक्टर के द्वारा डीजल या क्रूड ऑयल को इंजेक्ट किया जाता है। गर्म हवा के संपर्क से डीजल या क्रूड ऑयल जल जाता है। इस तरह से सीआई इंजन पावर प्रोड्यूस करता है। इनका यूज़ कार्स, बस, ट्रक्स एंड हैवी व्हीकल में किया जाता है। कुछ बाइक
में भी CI इंजन का यूज़ होता है। CI इंजन के मेन पार्ट्स देखते हैं। फ्यूल इंजेक्शन पंप, इंजेक्टर नोजल, ग्लो प्लग, फ्यूल रिटर्न निप्पल, कोर वाल्व, ग्लो प्लग, एयर इनलेट, इस तरह से इसके पार्ट्स हैं। इंटरनल कंबस्शन इंजन का ऑटोमोबाइल में ज़्यादातर यूज़ होने का कारण, ईंधन सिलेंडर के अंदर जलता है, गैसों का कंबस्शन प्रेशर एंड टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, इंजन की क्षमता अधिक होती है, ईंधन कंबस्शन चैम्बर में थोड़े से स्थान पर जलता है, छोटा फ्यूल टैंक होता है, ये इंजन शीघ्र स्टार्ट होते हैं, इन्हें कम शक्ति का भी बनाया जा सकता है। एक्सटर्नल कंबस्शन इंजन की तुलना में इंटरनल कंबस्शन इंजन सस्ते पड़ते हैं। स्पार्क इग्निशन इंजन हो या कंप्रेस इग्निशन इंजन, दो ही प्रिंसिपल पर कार्य करते हैं, 2 स्ट्रोक साइकिल प्रिंसिपल एंड 4 स्ट्रोक साइकिल प्रिंसिपल। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, हमारा चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। धन्यवाद।